મોરબી જિલ્લામાં મૂળ કચ્છના વતની અને ટ્રાફિક પીએસઆઈ તરીકે ફરજ બજાવતા પીએસઆઈ ડીબી ઠક્કર તથા ટ્રાફિક સ્ટાફ દ્વારા માનવતાનો સંદેશ લઈ નીકળેલા મુસ્લિમ યુવકને પોલીસની માનવતાનું ઉદાહરણ પૂરું પાડ્યું હતું ત્રણ વર્ષથી સાયકલ યાત્રાથી સારા માનવી બનવાનો સંદેશ લઈને નીકળેલા મુસ્લિમ યુવાનને રહેવા જમવાની સગવડતા કરી આપી માનવતા મહેકાવી હતી સાયકલ યાત્રા પર નીકળેલા મુસ્લિમ યુવાન શાહનવાઝ ખાન વીસ રાજ્યો અને બાર દેશમાં ફરી સારા માણસ બનવાનો સંદેશ પાઠવશે મોરબી પોલીસ પ્રજાનો મિત્ર છે તે ઉક્તિ સાર્થક કરતી મોરબી ટ્રાફિક પોલીસના પીએસઆઈ ડીબી ઠક્કર નગર દરવાજા ચોકમાં ટ્રાફિક પેટ્રોલિંગમાં હતા ત્યારે સાયકલ યાત્રા પર નીકળેલા મુસ્લિમ યુવાન શાહનવાઝ ખાનને પૂછપરછ કરતા આ યુવાન વીસ રાજ્યો અને બાર દેશમાં છેલ્લા એક વર્ષથી સાયકલ યાત્રામાં હું માનવી બની માનવતા અને સાથેનો સંદેશ લઈને યાત્રા કરી રહ્યો હોવાનું જાણવા મળતા મોરબી ટ્રાફિક પોલીસના પીએસઆઈ અને મૂળ કચ્છ આદhoy ના વતને એવા દિલીપભાઈ બી ઠક્કર તેમજ સ્ટાફના ભાનુભાઈ દેવાયતભાઈ, વિનોદભાઈ કેતનભાઈ અને ટ્રાફિક બ્રિગેડના સંદીપભાઈએ શાહનワઝ ખાનને રહેવા અને જમવા સહિતની સગવડો પૂરી પાડી માનવતા મહેકાવી હતી. આ મુસ્લિમ યુવાન શાહનવાઝ ખાન છેલ્લા 1 વર્ષથી સાયકલ યાત્રા કરી રહ્યો છે અને 3 વર્ષમાં 20 રાજ્યો અને 12 દેશની સફર કાપી માત્ર માનવી એક સારો માણસ બને તેવો સંદેશ સાથે इंसानियत पर विश्वास है ना साथ है। त्रोण साइकल यात्रा शाहनवाज खान और बाबा बाइकर और मैं साइकिल से इंडिया के 20 राज्य ट्रैवल कर रहा हूँ उसके साथ साथ मैं ये कंप्लीट करने के बाद 12 कंट्री करने वाला हूँ जो कि थाईलैंड और चाइना रशिया ईरान होते हुए दुबई तक जाएगी ये ट्रिप मेरी और तीन साल का वक्त लगने वाला है जिसमें से एक साल पूरा हो चुका है बारह मार्च को बारह मार्च दो को मैंने स्टार्ट किया था और अप्रॉक्सीमेट बयालीस किलोमीटर की जर्नी है टोटल ये और अभी मैंने यूपी से उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश लद्दाख जम्मू कश्मीर पंजाब राजस्थान से गुजरात आया गुजरात से आज मैं अभी काफ़ी जगह में घूम चुका हूँ और अभी मैं जा रहा था राजकोट मोरबी होता हुआ तो मोरबी में मैंने एंट्री करी तो मार्केट में घूम ही रहा था यहाँ पे आया था मैं आपका नगर दरवाज़ा और फिर ये नेहरू गेट पीछे आप देख रहे हैं तो यहाँ पे आके मेरी मुलाकात हुई यहाँ पे सर से और सर ने मुझे यहाँ पे जूस वगैरह पिलाया उसके बाद फिर मेरा रहने का पूरा अरेंजमेंट किया अभी मैं खाना खाने खाना खा के बाद डिनर कर कर ही आया हूँ मैं और यहाँ पे बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिला मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ बहुत अच्छे लोग हैं यहाँ पर भी और ऐसे तो गुजरात में पूरे में हर जगह मुझे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिल रहा है तो इसके आगे और मैं क्या कहूँगा बस ये कि अब मेरा जो चैनल है यूट्यूब पर अगर आप मुझे देखना चाहते हैं मेरी जर्नी को तो मेरे से जुड़ सकते हैं आप बाबा बाइकर के नाम से है बी ए बी ए बाबा बी आई के ई आर तो ये मेरे हैंडल्स का नाम है तो मैंने एक्चुअली अडॉप्ट किया था एक मैंने जयपुर से बट उसकी कुछ तबीयत खराब हुई थी तो उसका ट्रीटमेंट नहीं हो पाया डॉक्टर ने उसको सही ट्रीटमेंट नहीं दिया तो उसकी डेथ हो गई थी रापर में तो अभी मैंने ये रिसेंटली गांधी धाम से एक दूसरा पपी मैंने अडॉप्ट किया है अपने साथ क्योंकि अकेला होता हूँ मैं तो पपी से थोड़ा सा मेरा मतलब ये कि एक एक दोस्त बन जाता है वो मेरा और इसके ट्रैवलिंग के साथ साथ जो मेन उद्देश्य है मेरा वो ये है कि मैं लोगों से ये एक बात कहना चाहता हूँ अपनी पूरी भारत की जनता से और विदेश में भी मैं अपना यही मैसेज दूंगा कि हम एक, जो हमने एक पर्यावरण को बचाने का एक जो जॉब बना लिया है जो एक मनी मेकिंग प्रोसेस बना लिया है तो उसको प्लीज बंद करें हमें पर्यावरण से बचाने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम एक अच्छे इंसान बने तो हमारा जो रिफ्लेक्शन होगा वो ऑटोमेटिकली पर्यावरण को सेव करेगा तो अच्छा इंसान बनने की जरूरत है पर्यावरण बचाने पे काम करने की ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब